अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों मैं हूं मोहम्मद सलीम और आप देख रहे हैं पिंचेस पैराडाइज। दोस्तों माशाल्लाह से ब्रीडिंग सीज़न शुरू यानी ब्रीडिंग सीज़न का दरमियान है अभी। शुरू तो नहीं कह सकते अभी इसको। शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह अच्छी अच्छी ब्रीड आ रही है और माशाल्लाह से बहुत अच्छी ब्रीड आ रही है। तो दोस्तों मैं कहता हूं आज मैं आप सब भाइयों को अपना ब्रीडिंग प्रोग्रेस आपके साथ शेयर करूंगा कि किस किस पेयर ने कितने बच्चे दिए हैं। तो माशाल्लाह से दोस्तों मैं हमेशा कहता हूं कि अगर आप अच्छी खुराक देंगे, अच्छी दाना देंगे, अच्छी साफ फूड देंगे अपनी पिंचेस को, अपने जावा को, अपने कॉकटेल्स को, तो वो आपको हैरान कुन नताइज देंगे इंशाल्लाह। तो दोस्तों आज सिर्फ मैं अपना ब्रीडिंग प्रोग्रेस आप सब भाइयों को दिखाऊंगा। सब दोस्तों ने माशाल्लाह ज़रूर कहना है। दोस्तों सबसे पहले आपने माशाल्लाह कहना है कि उनकी नज़र पर भी थोड़ी बहुत भी लग जाती है। तो शुरू करते हैं दोस्तों और मैं आपको दिखाता हूँ कि माशाल्लाह से कितने है हमारे साथ, कितने सियासी सिस्टम है। दोस्तों ये मेरा एक फ़ॉन जावा का फेयर है और माशाल्लाह से ये बेहतरीन फेयर है। इसी का एक बच्चा, दो बच्चे बाहर आ गए, ठीक है ना। दो बच्चे आपको दिख रहे होंगे, ये दो बच्चे बाहर आ गए और बाकी बॉक्स में है अभी। और बॉक्स में अंदर बैठे हैं। तो 5 बच्चे माशाल्लाह से इसके आए हैं। और दोस्तों इधर जो हमारा बेंगलाइज का एक पेयर है उसका भी माशाल्लाह से फॉस्टरिंग इसकी, ये मैंने एक फॉस्टर की थी यहाँ पर। ये असल में चारकोल के अंडे हैं, ठीक है ना दोस्तों। और कुछ अंडे मैंने इससे हटा भी दिए हैं। ये बेंगलाइज के नीचे मैंने रख दिया था, लेकिन अभी हालात ऐसे हो गए कि मुझे ये हटाना पड़ गया। दोस्तों इसी का भी एक क्लच मैंने लिया है। ये बेहतरीन पेयर है और इसके चार नहीं 3 बच्चे अभी मेरे पास है। यहाँ पर जो माशाल्लाह से इसका एक क्लच मैंने ले लिया है और मादा दोबारा अंडे दे रही है। यहाँ पर भी दोस्तों माशाल्लाह से प्रोग्रेस आई हुई है। लेकिन मैं सबसे पहले आपको दिखाता हूँ कि इन सब के बच्चे किधर आ गए हैं। यहाँ आप देख सकते हैं ये सब बच्चे हैं और इस बॉक्स में भी बच्चे बैठे हुए हैं। तो ये सब जितने भी बच्चे आपको दिख रही है ये सब मेरे पिंचेस की आई है। खूबसूरत बच्चे हैं माशाल्लाह। और एक एक्सपायरी हो गया था, हमारे साथ एक मसला हुआ था हमारा, जो इसमें 3 पेयर लगे थे। यहाँ पर जो एक पेयर था, आप सब भाइयों को याद होगा कि यहाँ पर कौन सा पेयर था, कमेंट्स में ज़रूर बताएं कि उसका नाम क्या था। यहाँ पर जो ये हाफ ऑरेंज का पेयर है तो इसकी भी माशाल्लाह से 3 बच्चे आए हैं। मैं आपको दिखाता हूँ, ये 3 बच्चे माशाल्लाह से इसके आए हैं और मुझे 3 मेल लग रहे हैं। बाकी यहाँ पर जो हमारा एक हाफ ऑरेंज का फेयर था उसका क्या हुआ था कि उसका मेल एक्सपायर हो गया था और मादी मैंने यहाँ पर चूड़ी है इस बच्चों के साथ, मादी मैंने यहाँ पर छोड़ दिया है। तो दोस्तों कॉकटेल्स की भी अंडे आ चुके हैं, से आप देख ले। नज़र आया या नहीं आया मुझे तो कुछ भी पता नहीं। ये दोस्तों कॉकटेल्स के अंडे भी आ चुके हैं, ठीक है ना दोस्तों। यहाँ पर भी कुछ अंडे आ गए हैं कॉकटेल्स के। तो कॉकटेल का ये सिस्टम होता है, ये चेक करना, यहाँ पर अभी नहीं आए हैं, तो ठीक है दोस्तों। मैं जो कहता हूँ कि अगर आप अच्छे सा फूड, अच्छी डाइट रखेंगे अपने पिंचेस के लिए, अपने बर्ड्स के लिए, तो उसका ऐसा रिज़ल्ट आएगा कि हमें उसका अंदाज़ा भी नहीं होगा। तो दोस्तों माशाल्लाह से ब्रीड अच्छी आई है आप लोगों की दुआ से। तो दोस्तों ये थी हमारी आज की छोटी सी वीडियो। उम्मीद करता हूँ कि आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट्स में अपनी राय का इज़हार लाजमी दीजिए। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।